परवल का सब्जी जितना जल्दी बनता है ना, उससे भी ज़्यादा जल्दी बन जाता है ये परवल का मिठाई। सच में देखिए बनाते कैसे हैं। मैंने परवल को छील लिया और उसका बीज निकाल लिया और ठंडे पानी में डाल दिया है। और इधर मैंने गैस पर गर्म पानी में फूड कलर डाल करके परवल को 5 मिनट के लिए उबाल लिया है। बस 5 मिनट उबालिए, ये पक जाता है। उसके बाद आधा कप पानी में 1 कटोरी चीनी डाल के मैंने इसको पका करके चाशनी में डाल दिया है। चाशनी में पक जाने के बाद आप इसे निकाल लें। ठंडा करके आप खोआ भर लें और इसमें फिर पिस्ता से गार्निश कर दें। देखिए परवल की मिठाई तैयार है। आप भी बनाइए, खाइए। राधे।